ये देखिए बच्चों, ये है अपना पीला कलर का डम्पर। ये देखिए दिखने में कितना न्यू लग रहा है। चलिए हम लोग चलते हैं इसको लेकर घूमने के लिए। तो ड्राइवर, डम्पर को स्टार्ट करो और चलिए ये सब बच्चों को घुमाने ले चलो। वाह बच्चों, ये देखिए कितना मजा आ रहा है। वाह, चलिए बच्चों, वाह। तो आगे बहुत बड़ा गड्ढा है, आराम से गाड़ी को पार करना है। आराम से बच्चों, ये देख सकते हैं आप लोग। बहुत मजा आ रहा है दोस्तों, चलिए। वाह दोस्तों, आराम से चलना है गाड़ी को लेकर के। वाह, कितना मजा आ रहा है दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं। वाह जो आराम से, बहुत बड़ा गड्ढा है, इसको पार करना है आराम से। चलिए आइए आइए आइए। ओहो, ये क्या दोस्तों, रुकिए रुकिए रुकिए, गाड़ी को यहीं खड़ा कीजिए। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर तो ट्रैक्टर है। ओहो, यहाँ कौन इस झाड़ी पर ट्रैक्टर लाकर छुपा दिया है और सब टूट गया है दोस्तों। चलिए इसको हम लेकर के जोड़ते हैं और लेकर अपने साथ घर चलेंगे। चलिए दोस्तों, उठाइए, यहाँ पर इसको रखिए यहाँ। ओहो, चलिए दोस्तों, जोड़ते हैं हम ट्रैक्टर को। तो ये देखिए बच्चों, ये अपना ट्रैक्टर फाइनली तैयार हो गया है। अब हम इसको अपने साथ लेकर चलते हैं। अरे ओ ड्राइवर, रुकिए गाड़ी को। ये देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पर तो जेसीबी टूटा हुआ पड़ा है दोस्तों। ओहो हो, चलिए इसको भी हम लेकर चलते हैं अपने घर। तो इसको फटाफट हम लोग जोड़ते हैं और लेकर के चलते हैं। ये देखिए दोस्तों, कैसे टूटा फूटा हुआ है। ओहो, कौन ऐसा कर दिया है दोस्तों, सब तोड़ के फेंक दिया है। चलिए इसको हम जल्दी जल्दी जोड़ते हैं और जोड़ करके लेकर चलते हैं अपने घर। ओहो, ये भी कवर गया दोस्तों, चलिए जल्दी जल्दी जोड़िए। देखिए दोस्तों, ये अपना जेसीबी भी फाइनली एकदम हम लोग ओके कर दिए हैं, फिट कर दिए हैं। चलिए अब इसको भी हम अपने साथ लेकर चलते हैं। ओहो, तो ये देखिए बच्चों, ये अपना जेसीबी फाइनली हम ओके कर दिए और लेकर चलते हैं। कितना मजा आ रहा है बच्चों। ओहो, ये क्या बच्चों, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर तो ऑटो लटका हुआ है झाड़ी पर। ये यहाँ पर कौन ले आकर रख दिया है बच्चों, और ये क्या ड्राइवर यहाँ पर बैठा हुआ है। ओहो बच्चों, चलिए चलिए चलिए, इसको भी हम लेकर चलते हैं, अपने घर लेकर चलेंगे। वाह,
तो चलिए इसको फटाफट हम लोग इसको उठाते हैं। ये देखिए कहाँ पर है। चलिए दोस्तों, ये है अपना ऑटो, देख सकते हैं आप लोग। चलिए। ओहो, तो ड्राइवर इसको बैठाओ, ड्राइवर को ऐसे। चलिए इसको जल्दी जल्दी जोड़ते हैं। ये चक्का है दोस्तों, ये कौन जाने यहाँ पर लगा कर दिया है। चलिए दोस्तों, उठाइए इसको ऐसे लगाइए। आप लोग भी देख लीजिए कैसे लगता है। जल्दी जल्दी कीजिए और आगे जाना है। ये लीजिए दोस्तों, ये अपना ऑटो भी तैयार हो गया है। चलिए इसको लेकर हम आगे चलते हैं और आगे देखते हैं कि और कोई हमको गाड़ी मिलता है। ये देखिए, चलिए इसको भी अपने साथ लेकर चलते हैं। चलिए ड्राइवर, अब अपना ट्रक आगे बढ़ाइए और चलते हैं और आगे कोई और गाड़ी मिलेगा। और आ जाइए बच्चों, और आ जाइए। ये देखिए कितना मजा आ रहा है बच्चों। वाह, सुपर नाइस बच्चों। गाड़ी रुकिए, यहाँ पर कुछ और हमको दिखाई दिया है। ये क्या है दोस्तों? ये देखिए बच्चों, ये अपना फाइनली ट्रैक्टर तैयार हो गया। चलिए इसको भी हम लेकर चलते हैं अपने साथ में। तो ये देखिए दोस्तों, हम लोगों को जंगल में घूमने आने से कितना फायदा हुआ। हमारे पास देखिए कितना सारा गाड़ियां हो गया है दोस्तों। वाह, ये देख सकते हैं आप लोग। तो चलिए बच्चों, चलते हैं अब हम लोग फिर अपने घर ये सब गाड़ियों को लेकर के।